सो है गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम बनाने वाले हैं तो मोमबत्ती छोटा हो जाता है, जिससे हम लोग यूजुअली फेंक देते हैं, बट मैं वो जमा कर करके आज मैं बनाने जा रही हूँ बड़ा वाला अगरबत्ती। बड़ा वाला मोमबत्ती। सो चलिए देखते हैं अच्छा बनता है या नहीं। सो लेट्स सी गाइस कैसे बनता है। सो गाइस, ये कैंडल बनाने के लिए सबसे पहले हमें पुराना पुराना वाला कटोरा चाहिए। बड़ा वाला कैंडल बनाने के लिए पहले हमें छोटा वाला कैंडल मेल्ट करना होगा गाइस। तो आप देख सकते हो ये कुछ ऐसा हो रहा। अरे यार, गाइस यार ये क्या हो गया। मैं ये नहीं करने चाह रही थी। यार गाइस, ये एक स्टैंड रुक भी नहीं रहा था इसीलिए। सो गाइस, हमारा एक कैंडल तो बर्बाद हो चुका है। तो चलिए अब हम लोग सेकेंड ट्राई करते हैं, और इस बार हम स्लो फ्लेम में रखेंगे। अभी से ही डालना शुरू करते हैं। सो गाइस, आप देख सकते हो कि ये पिघल तो रहा है। अभी देखेंगे। अगर इसको हम नहीं हिलाएंगे ना गाइस, तो ये काला काला सा हो जाएगा, जल जाएगा। तो ऐसे ऐसे करते रहें तो पिघल तो रहा है। चलो, और कौन बोलता है गाइस कि गर्ल्स के पास दिमाग नहीं होता। सो आप देख सकते हो देख। तो अब हमारा काम तो हो चुका है। सो गाइज, वैक्स कुछ ऐसा दिखता है, एंड आई वॉन्ट टू टच दिस। सो ये जम जाता है गाइज। सो ये जलने से पहले हम लोग इसमें धागा डाल देते हैं। कुछ ऐसा है, और इसमें मैं डालूंगी ये वाला धागा। ऐसे ऐसे।
सो गाइस मैंने ऐसा धागा डाल दिया। सो अब हम लोग रिजल्ट्स का वेट करते हैं एंड हम इसको धूप में सुखाएंगे गाइस, क्योंकि ये जल्दी ये हो जाए। सो हम अभी कुछ देर बाद, ऐसा रहना चाहिए ना, को दिख रहा होगा गाइस। देख सकते हो गाइस। हाँ सो ऐसा होता है वैक्स, इतना डेंजरस। सो अभी हम लोग देखेंगे गाइस कि कब तक ये बनेगा कैंडल। सो गाइस ये अभी कूल हो चुका है और ये कुछ ऐसा दिख रहा है गाइस। ये तो निकल, शिट यार। गाइस ये सही से ये नहीं हुआ है, देख सकते हो पूरा वैक्स अभी सही सीधे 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 अभी सही से ये नहीं हुआ है। तो गाइस हम इसको फिर से मेल्ट कर फिर से ये करेंगे और इस बार हम इसमें कोई गलती नहीं करेंगे एंड इसमें फ्रेगरेंस भी डालेंगे। कितना सैटिस्फाइंग लग रहा है गाइस, सो सैटिस्फाइंग। और इस बार हम लोग इसको रूम टेम्परेचर पर ही रखेंगे गाइस। So it's done and कुछ उड़ रहा है।
तो ये भी कुछ ऐसा है गाइस, देख बाद मिलते हैं गाइस। और इस बार मैंने इसको रखा है रूम टेम्परेचर पर। सो गाइस ये कुछ 1-2 घंटे के बाद कुछ ऐसा हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा टाइट और पहले से कम गरम। तब बहुत गरम था गाइस, और इसे मैं निकालूं कैसे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। मैं 2-3 बार आकर इसको चेक की। यस गाइस, ये तो निकल गया, वाह। बट मुझे ये शेप में नहीं चाहिए था, बट इट्स ओके गाइस, क्योंकि पत मुझे ये शेप में नहीं चाहिए था, बट इट्स ओके गाइस, क्योंकि फर्स्ट टाइम था। एंड इफ़ यू नीड आई शुड मेक इन अ ग्लास, कांच का ग्लास रहता है ना गाइस, अगर आपको चाहिए कि मैं उसमें बनाऊं, देन लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड मेन कमेंट गाइस, अगर आपको कांच अगरबत्ती चाहिए तो है, नॉट अगरबत्ती इट्स मोमबत्ती, ओके ओके। सो कमेंट करना। ये गाइस अभी मैंने ये नोटिस किया गाइस, ये तो वो दीपावली में दिया जलाते हैं ना, ऐसा वो दिया जैसा कुछ वैसा है। सो चलिए गाइस, मैं इसे ये कर देख। इट इज़ सो गुड, बट इट्स सो गुड। एंड चलिए टेस्ट करते हैं हमारे। तो गाइस, जब मैं मोमबत्ती बना रही थी, आपने देखा कि कितना सारा कांड हो गया गाइस। और मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि एक मोमबत्ती बनाना इतना टफ होगा। सो वैसे तो मैंने फर्स्ट टाइम ही बनाया, बट इट वाज अनएक्सपेक्टेड। एंड इतना अच्छा तो बना नहीं गाइस। फिर भी अगर आपको चाहिए कि मैं ये ग्लास वाला मोमबत्ती बनाऊँ, देन लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड कमेंट गाइस, तो मैं पक्का बनाऊँगी। सो लेट्स एंड हियर, और बाय बाय गाइस, मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो।